घने जंगल में एक दिन सांप और नेवले की जोरदार लड़ाई हो गई। सांप ने फुर्ती से वार किया और नेवले को जहर से जला दिया। कुछ पल के लिए लगा कि नेवला हार जाएगा, लेकिन नेवला हिम्मत नहीं हारा। उसने दर्द सहते हुए जंगल की एक जड़ी बूटी खाई जो उसे बचपन से पहचान थी। उसकी ताकत लौट आई। फिर उसने तेजी से हमला किया और सांप को पराजित कर दिया। ये कहानी सिखाती है कि समझ, धैर्य और साहस से बड़ी ताकत को भी हराया जा सकता है।